गांव का नाम भैरवपुर था। होली का दिन था। घर के बाहर रंग, गलियों में हंसी, ढोल की आवाज और गांव के बच्चे गिरिक, फूलवा, नंदू, केसरी, टेपू और सबसे छोटा मोलू। उनका पसंदीदा खेल था पिचकारी जंगल। गांव के बाहर एक पुराना बगीचा था। लोग कहते थे शाम के बाद उधर मत जाना, पर बच्चे थे और होली का दिन था। डर से ज्यादा रंग महत्वपूर्ण था। चलो जंगल में रंग खेलते हैं, गिरिक बोला। पर मोलू की माँ ने मना किया था। फूलवा ने धीरे से कहा, तू डरती है क्या? टेपू हंसा। मोलू चुप था। वो जंगल की तरफ देख रहा था, जैसे कोई उसे वहां बुला रहा हो। फिर सब भागते हुए जंगल की तरफ चले गए। जंगल अजीब शांत था। होली के दिन भी न पक्षी की आवाज, न पत्तों की खड़खड़, बस एक ठंडी हवा जो रंग को भी ठंडा कर रही थी। यहां तो मजा आएगा। नंदू ने रंग फेंका। सब हंस रहे थे, दौड़ रहे थे। तभी मोलू रुक गया। तुम लोगों ने सुना? सब रुक गए। क्या? हंसने की आवाज। सब हंस पड़े। पागल है तू? पर मोलू गंभीर था। वहां से आई। उसने जंगल के अंदर की तरफ उंगली की और फिर सच में एक हल्की सी हंसी सुनाई दी, बच्चों जैसी, पर थोड़ी धीमी, थोड़ी टूटी हुई, जैसे गला काट दिया हो किसी ने। फूलवा ने गिरिक का हाथ पकड़ लिया। चलो वापस। पर तभी एक लाल रंग का गोला आसमान से आके सीधा मोलू के पैर के पास गिरा। सब जम गए। किसने फेंका? कोई नहीं था। फिर एक और, फिर एक और। लाल रंग अंदर से आ रहा था। कौन है? गिरिक चीखा। चुप्पी। फिर एक आवाज। हम भी खेलेंगे। बच्चों की आवाज, पर सांस के बिना। पेड़ के पीछे से एक बच्चा निकला। उसका नाम किसी को नहीं पता था। कपड़े पुराने, शरीर पर गीला रंग, और उसका चेहरा रंग से नहीं, खून से भरा था। मोलू धीरे से बोला, तू कौन है? बच्चा मुस्कुराया। मैं भी होली खेलता था। अब नहीं। उसकी आंखों में रंग नहीं था, सिर्फ सफेदी, जैसे आंखों के अंदर कुछ भी जिंदा नहीं हो। टेपू ने पिचकारी उठाई। मजाक कर रहा है क्या? उसने उस बच्चे पर पानी फेंका। पानी उसके शरीर से टकरा के नीचे गिरा ही नहीं, जैसे हवा में घुल गया हो। फूलवा रो पड़ी। चलो यहां से। पर तब तक दो और बच्चे पेड़ के पीछे से निकल आए। फिर एक और, फिर एक और। सबके कपड़े पुराने, सबके चेहरे पे सूख चुका रंग, और सबकी आंखें खाली। हमारे साथ खेलोगे? गिरिक ने चीख के कहा। नहीं। और भागना शुरू किया। सब उसके पीछे। मोलू सबसे पीछे रह गया। उसने मुड़ के देखा। वो सब बच्चे उसकी तरफ देख रहे थे, हंस रहे थे, और धीरे धीरे उसके पास आ रहे थे। मोलू भागने लगा और उसका पैर किसी चीज में अटक गया। वह गिरा, उठने लगा, पर किसी ने उसका हाथ पकड़ लिया। ठंडा, गीला, और बहुत जोर से। अब तू खेलेगा। शाम तक गिरिक और बाकी बच्चे गांव लौट आए। सांस फूली हुई, कपड़े मिट्टी से भरे, आंखों में डर। मोलू कहाँ है? किसी ने जवाब नहीं दिया। रात को जंगल से हंसी की आवाज आई, और गांव के कुएं के पास
लाल पानी दिखा। अगली सुबह मोलू वापस मिला। गांव के बीच खड़ा हुआ, चुप, मुस्कुराता हुआ। मोलू, उसकी मां रो पड़ी, पर मोलू ने कुछ नहीं कहा। बस धीरे से बोला, होली खेलने चलोगे? उसकी आवाज उसकी नहीं थी। अगली सुबह गांव में खुशी नहीं थी। रंग सूख चुका था, पर डर गीला था। मोलू घर में बैठा था, चुप, न रोता, न बोलता, बस कभी कभी हंस देता। और जब भी हंसता, उसके दांतों के बीच लाल रंग दिखता। उसकी मां ने पूछा, क्या हुआ था जंगल में? मोलू धीरे से बोला, हम सब खेलेंगे। कौन? मेरे दोस्त। उस रात गिरिक ने देखा, मोलू के घर के बाहर छोटे छोटे गीले पैरों के निशान, जैसे बहुत सारे बच्चे आए हो और वापस चले गए हो। अगली रात केसरी गायब हो गया। उसका रंग का डिब्बा जंगल के रास्ते में मिला, और जमीन पर लाल हाथों के निशान, जैसे किसी ने घसीटा हो। मोलू फिर हंसा। अब वो भी खेलेगा। अब सबको समझ आ गया, जो जंगल में मिले थे वो जिंदा बच्चे नहीं थे, वो पुरानी होली के बच्चे थे, जिनको कभी वापस घर नहीं मिला। गांव के बुजुर्ग ने बताया, सालों पहले होली के दिन जंगल में आग लगी थी। कुछ बच्चे उसमें जल गए थे। तब से हर साल वो अपनी होली पूरी करने आते हैं। और इस बार मोलू उनका दरवाजा बन गया था। रात को गिरिक ने देखा, मोलू घर से बाहर जा रहा था, चुपचाप, जंगल की तरफ। वो उसके पीछे गया। जंगल में रंग का ढेर लगा था। बीच में मोलू खड़ा था, और उसके आसपास वही बच्चे, जले हुए, टूटे हुए, मुस्कुराते हुए। एक और चाहिए, उन्होंने कहा। मोलू ने गिरिक की तरफ देखा और मुस्कुराया। तू खेलेगा ना? गिरिक भागने लगा, पर इस बार जमीन ने उसके पैर पकड़ लिए। लाल मिट्टी हाथ बन गई। सुबह गांव में दो बच्चे कम थे, और होली के बाद गांव में कभी रंग नहीं खेला गया, क्योंकि हर साल होली की रात जंगल से बच्चों की हंसी आती है, और कोई न कोई वापस नहीं आता। आज भी अगर भैरवपुर जाओ, तो जंगल के किनारे लाल पानी दिखेगा, जो कभी सूखता नहीं, क्योंकि कुछ रंग धुलते नहीं।